आज हम आपको टेराबाइट पावर कोड वाली जो पावर केबल है उसकी अनबॉक्सिंग और इसकी रिव्यू करके दिखाएंगे, जो कि एक फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन परचेज़ किया गया है। अब इस पैकेट से हम इसे बाहर करके दिखा रहे हैं आपको। तो इस तरीके की पैकिंग में आई है टेराबाइट पावर कोड वाली केबल, जो कि डेस्कटॉप, प्रिंटर, SMPS एवं अन्य और भी कई सारी चीज़ों में ये यूज होता है, जिस तरीके के इसमें सॉकेट बने हुए। तो इस तरीके की पैकिंग है इसकी बैक साइड से, जहाँ इन्होंने इस तरीके से कुछ चीज़ें मेंशन कर रखी है। और ये TB113 मॉडल का है। ये पैकिंग पे इस तरीके से मेंशन कर रखा है इसका मॉडल नंबर, और पैकेट में इस तरीके से मौजूद है। अब इसकी बात करी जाए तो इन्होंने फुल कॉपर मेंशन कर रखा है। और हमारे पास जो आई है 1.5 मीटर वाली पावर कोड केबल है, और इसमें मेंशन कर रखा है 100% टेस्टेड एंड सर्टिफाइड है एंड लाइफ टाइम वारंटी भी इसमें मेंशन कर रखी है। इस तरीके से अब हमने पैकेट से अब दूसरे पैकेट में से भी निकाल कर हम आपको दिखाते हैं, जो कि इस तरीके से पैकिंग में आई है ये। तो इस तरीके की ये पावर केबल है, जो कि ब्लैक कलर में है। इस तरीके से एक स्मॉल वायर से रेप हुई भी है ये वायर। देख के पता चलता है कि इसके दो सॉकेट जो हैं काफ़ी सॉलिड क्वालिटी वाले ही हैं। अब हम इस वायर को पूरे खोल के देखेंगे कि इसकी लेंथ और इसकी थिकनेस कैसी है। लेंथ वही है 1.5 मीटर की, जो कि इस तरीके से इतनी लंबी वायर है 1.5 मीटर की होने पे। लंबाई ठीक ठाक है डेस्कटॉप के लिए और साथ ही मॉनिटर के लिए 1.5 मीटर काफ़ी ठीक ठाक रहता है। अब देखते हैं इस केबल पे ये लिखा हुआ है टेराबाइट और ISO सर्टिफाइड करके मेंशन भी करा है इन्होंने केबल पे। इससे प्रमाणित होता है कि एक सर्टिफाइड कंपनी है, तो उस हिसाब से इसकी क्वालिटी और गुणवत्ता काफ़ी अच्छी ही होगी। इसकी लाइफ स्पेन भी काफ़ी लंबी होगी। दोनों सॉकेट इस तरीके से दिए गए हैं, जो कि डेस्कटॉप की तरफ लगेगा और दूसरा वाला पावर सॉकेट में लगेगा, पावर बोर्ड में। यानी कि महत्वपूर्ण बात यह है कि जितनी भी केबल होती है वो यहीं से ख़राब होती है, तो इसके जो सॉकेट के जो जॉइंट है वो भी काफ़ी सॉलिड क्वालिटी के ही बने हुए हैं, क्योंकि ज़्यादातर केबलें यहीं से ख़राब होती हैं। और इसको देख के लगता है कि इसके कनेक्टर ठीक ठाक तरीके के बने हुए हैं। और क्वालिटी की बात करी जाए तो ये फुल कॉपर में है और बेस्ट क्वालिटी की ही है, और 100% टेस्टेड एंड सर्टिफाइड है ये।